गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। एक राइड हो चुकी है, एक व्लॉग अभी जस्ट मैंने खत्म किया है एंड आउटरो लिया है एंड उसको भी एडिट करना है। वो बैकअप के लिए रखेंगे, वो 10 दिन बाद डालेंगे, ठीक है। बहुत यहाँ आके बताते हैं। सो अभी हम सुबह गए थे एक राइड पे, वो वाला व्लॉग 10 दिन बाद आएगा, उसके लिए सॉरी, क्योंकि ऐसे हमको ज़रूरी है, इसलिए मैं 10 दिन बाद डालूंगा। उसको बैकअप के लिए रखा मैंने एंड बहुत तगड़ा व्लॉग है। और गाइस मैं अपने 80,000 के शूज़ दिखाता हूँ, जॉर्डन। आज ही अभी इसको निकाले थे जस्ट। चलो इसको फिर से वापस रखते हैं क्योंकि शादी है, गंदे हो जाएंगे। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, गंदे नहीं किया मैंने ज़रा सा भी। और जॉर्डन कतई तगड़े हमारे और मज़ा आ गया बस। अब व्लॉग फिर से करते स्टार्ट। समोसे ले आया हूँ और ये, और अभी नाश्ता करते हैं एंड चलते राशन लाने, क्योंकि राशन भी आज मिल रहा तो वहाँ जाना पड़ेगा। चटनी भी गिर गई हमसे चद्दर पे, ये देखो, मम्मी मार डालेंगे हमारी। खाते तो फाइनल इसको खाते हैं एंड मिलते हैं। खाओगे आप लोग? ये अच्छे नहीं भाई, ये अच्छे नहीं, सही में नहीं अच्छे। क्या देख रहा है? क्या देख रहा है? हाँ, हलवा ही क्या? पीछे से आधी दोस्तों इसमें आ सकते तो फ्री में खाना है। राइडर लोग मंदिर बना दिया दिख रहे हैं। अबे चलो अबे ठीक है जी, ये है सेकेंड डे एंड अब मैं ये वाला व्लॉग इसी में कंटिन्यू करने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी बजे ना सुबह के दोपहर के 1 एंड मैं अब मतलब एकदम तैयार हो गया। आज का सीन था मैं नानी वहाँ जाने का, बट आज कसम से भाई मन ही नहीं कर रहा कि नानी वहाँ जाऊँ मैं, ठीक है। परमिशन भी मिली है, फिर भी पता नहीं क्यों, बट कल जाएंगे, क्योंकि अगर शाम तक निकलना होगा तो शाम तक जाएंगे एंड नहीं तो कल जाएंगे, ठीक है। क्योंकि हमको आज थोड़े बहुत काम जैसे कनेक्टर लेना टाइप सी वाला एंड अभी मैं जो कल शर्ट लाया था वो सारा। उठे 12 बज रहे हैं, 1 बज रहा। हाँ। तो कहाँ थे हम? हाँ, शर्ट अभी करवाना है, तो यही सब है। अभी पीछे खाना और दूध ला के रखे हैं, खाना खाए हैं, दूध से चाय बनेगी मेरे लिए। कोई बनाता नहीं, हम खुद बनाते हैं, आत्मनिर्भर हैं हम। आजकल नूडल्स सब बना रहे हैं हम ही। सो अब करते हैं ब्लॉग को स्टार्ट एंड चलते हैं। सो फाइनली मैं जिस काम के लिए मतलब रुका था, एक तो काम हो गया, दिखाता हूँ। देखो कनेक्टर भाई, ये इतना महंगा आता ना, मेरा पूरा ना, मैं 1 महीने पता कितनी बार लेता हूँ इसको एंड फिर से एक बार ले लिया मैंने, ये देखो, ठीक है। क्योंकि मेरे में ईयरफोन डायरेक्ट नहीं लगती है, क्योंकि जानते हैं ना बड़े बड़े फ़ोनों में ऐसे ही होता है, को पैसा बर्बाद ठीक। बहुत खर्चा होता भाई इन सब फ़ोनों में, गंदा खर्चा। तो ले लिया। अभी बाकी थोड़ा बहुत, अभी कितना टाइम हो रहा है? 2 बज रहे हैं। सोच रहा हूँ मैं 5 बजे तक निकल जाऊँ, बट मन नहीं है कल ही निकलूँगा भाई अब, ठीक है। चलो गाइस, तब आए थे एंड आराम कर रहे थे। कहाँ गया मैं? हाँ, भी आराम कर रहे थे एंड जो हम नूडल लाए थे वो बना रहे। दिखा तो, मैं अकेले ही बना रहा हूँ, सब काट वाट के रख दिया था मैंने। ये बन रहा है, रुको, लैग हो रहा है। हाँ, ये काट लिया, ये काट लिया, ये काट लिया एंड ये बन रहा है इधर, ठीक है भाई। बनाओ, नूडल बना रहा हूँ मैं, देखो। ये तो हो गई भाई, ये तो बहुत जल्दी हो गई। लिटरली मैं अकेले बना रहा हूँ। अब खाएंगे सब भाई, खाएंगे सब। गाइस फाइनली ये कंप्लीट हो गई। मैं तो भाई फूड ब्लॉगर बनना जा रहा हूँ पूरा। क्या मतलब, मेरे को फूड ब्लॉगिंग स्टार्ट करनी पड़ेगी अब। मम्मी रेडी है, देखो, अच्छी तो लग रही है गाइस, बन के तो रेडी, अच्छी तो लग रही है। एंड इसको मैंने खुद अपने हाथों से बनाया, ठीक है। लग तगड़ी रही, बट बहुत ज़्यादा गंदा हो गया किचन, वो साफ करेंगे एंड बस अब इसको सर्व करते हैं, देखते रिएक्शन। अच्छा नहीं आएगा क्योंकि अच्छा बना नहीं मुझे लगता है। गाइस अभी मैं खा के, और मम्मी खाई, उनको इतना पसंद नहीं आया नूडल्स, उनको ज़्यादा पसंद आया नहीं। और दीदी ने खाया नहीं क्योंकि वो ऑलरेडी खा के आई थी एंड मैंने खाया, भाई का रखा है, मतलब इतना ज़्यादा अच्छा भी नहीं था। 100 में से ना 70% था,
ठीक है भाई, ऐसे ही बनता है भाई नॉर्मली। चलो अभी मैं जा रहा हूँ करने लाइव, एंड लाइव पे आ जाओ सब लोग जल्दी जल्दी, मतलब अभी तो नहीं, ओके 9 बज रहे हैं, आज थोड़ा लेट हो गया, 8:30 बजे समथिंग करता हूँ। तो जिसने भी अभी तक भाई लाइव पे आ जाओ, बात करते हैं यार इजी, ठीक है अभी करते लाइव, फिर मिलते हैं। सो भाई ये अभी सब लोग आ गए, मम्मी भी आ गई और मासी आई थी, अपना सामान लेके गई, मतलब उनको थोड़ा काम था। तो ऐसा कोई दोस्त भी नहीं कि बात करें उससे, मतलब समझ लो पूरा दिन बोर हुआ करते हम। और आज हम जाने वाले थे नानी के घर, बट पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि मैं गया ही नहीं, लिटरली नहीं गया भाई, पता नहीं ऐसा क्या ही हुआ। नहीं तो मैं 10 दिन पहले आप लोग देखते हो कि पहुँच जाता हूँ। चलो कल निकलेंगे सुबह सुबह। यार मैं इतना सुंदर क्यों हूँ? यार मैं इतना सुंदर क्यों हूँ? गाइस माइंड फेयर। हाय मम्मी आजकल कुछ ज़्यादा ही खुश हो, आजकल कुछ ज़्यादा ही खुश हो, बना के दे रहे हो। इतना थक चुका हूँ ना कि मुझे समझ तो गाइस बस ये था। और आजकल घर वाले हमारे नहीं दिखते क्योंकि वो होते हैं मार्केट में और दीदी होती है अपने पार्लर में और भाई अपने होते हैं ऑफिस में। और मैं पूरा दिन बोर होता रहता हूँ, स्टोरी लगाते रहता हूँ। चुप रहा, हो गया। हाँ आईना भी। तो इसलिए थैंक यू सो वो ब्लॉगर वाला फील आ जाता है। तो मिलते कल, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, मिलते हैं कल की वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, लाइक करें सब्सक्राइब करते हैं। आज वाले पे अच्छे खाते व्यूज आ गए तो ये थैंक यू। और मेरा दूध रखा, केला रखा है, मेरी दवाई रखी है, तो ठीक है खाते हैं पीते हैं। और कल चलना है नानी के घर, और बस ठीक है अभी पैकिंग करते हैं, पूरी 2 एडिटिंग करते हैं, 2 शेड्यूल पे लगाते हैं। तो ठीक है बस लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, सब कर दो, ठीक है बाय बाय, गुड नाइट। गाइज अभी बज रहे रात के 1 और 1 एडिटिंग टन हुई, अभी एक और करना है और 6% बैटरी चार्जिंग पे लगा के करता हूँ। बहुत थक गई, एक और करनी है, फिर कल सुबह गांव भी निकलना था, अब नहीं निकल पाऊँगा, दोपहर टाइम निकलूँगा। चलो भाई करते हैं एक और।